ग्रैंड थेफ्ट ऑटो 5 जैसा गेम हाई सेटिंग पे 50 FPS, या कह सकते हैं CSGO जैसा गेम 120 FPS पर, वो भी हाई सेटिंग पे, या ओवरवॉच 70 FPS पर अल्ट्रा सेटिंग पे। कैसा रहेगा दोस्तों आज के इस वीडियो पे हम लोग करने वाले एक ऐसा पीसी बिल्ड जो 20,000 रुपए की रेंज में है, और मैं मानता हूँ जो सबसे बेस्ट रहेगा 20,000 रुपए के अंदर, जो आप कोई सा भी पीसी बिल्ड करें। दोस्तों मेरा नाम है अब्दुल राशिद और आप देख रहे हैं द इंडियन बजट गेमर। सो लेट्स बिगिन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं, अगर आपने ये सोच रखा है कि ये पीसी थोड़ा हाई एंड पीसी है या वर्कलोड पीसी है जिसपे आप वीडियो रेंडरिंग या जैसे हैवी टास्क कर सकते हैं, दोस्तों ऐसा पॉसिबल नहीं है। ये पीसी सिर्फ एक गेमिंग पीसी है, वो भी ई स्पोर्ट टाइटल गेमिंग पीसी। ई स्पोर्ट टाइटल जैसे कि लीग ऑफ लेजेंड, एशेस ऑफ सिंगुलैरिटी, CSGO या ओवरवॉच जैसे गेम आप इस पे इजीली खेल सकते हैं। या अगर आप हाई एंड गेम खेलेंगे जैसे कि GTA 5, बैटलफील्ड 1, तो मैं मानता हूँ आपको सेटिंग के साथ एडजस्टमेंट थोड़ा करना पड़ेगा। आप मीडियम से लो या हाई सेटिंग पर भी कुछ गेम खेल सकते हैं। दोस्तों अगर आप 20,000 रुपए की रेंज के अंदर अगर आप ऐसा पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, क्योंकि हमने इसमें जितने भी पार्ट्स लिए वो सबसे चीपेस्ट हैं और सब के सब और सारे पार्ट्स के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो आप वहां से जाकर चेक कर सकते हैं और अगर आपको अच्छा लगे तो आप वहां से खरीद सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने प्रोसेसर की। दोस्तों जब भी बात आती है बजट पीसी बिल्ड की तो हम लोग लेते हैं Pentium G4560, लेकिन इंटेल ने जैसे कि इसका प्रोडक्शन बंद कर दिया है और लोग इसे ब्लैक में बेच रहे हैं 6,000 रुपए के ऊपर। दोस्तों मैं मानता हूँ, और जो इसकी ओरिजिनल प्राइस है वो है 4200 रुपीज, तो 1800 रुपए दोस्तों ज्यादा पे करना दोस्तों ये एक वर्थ नहीं करता। यहाँ पर हम Pentium G4560 के साथ ना जाके Pentium G4400 के साथ गए। अब आप कहेंगे यार 2 कोर और 2 थ्रेड वाला प्रोसेसर क्यों? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, Pentium G4560 के लॉन्च होने से पहले भी जितने भी पीसी बिल्ड होते थे तो वो G4400 पर ही होते थे, और मैं मानता हूँ G4400 गेमिंग के मामले में काफी अच्छा परफॉर्म करता है। G4560 जितना अच्छा तो नहीं है, लेकिन हाँ मैं मानता हूँ गेमिंग के लिए अच्छा खासा कैपेबल है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये 6th जनरेशन का प्रोसेसर है, तो आपको किसी भी तरीके की मदरबोर्ड पे बायोस अपडेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बात करते हैं CPU कॉन्फ़िगरेशन की, तो ये हमें दोस्तों ऑफर करता है 2 कोर और 2 थ्रेड, किसी भी तरीके की ओवरक्लॉकिंग सपोर्ट नहीं करता है, गेमिंग के लिए बेस्ट है। इसकी कीमत है दोस्तों MD कंप्यूटर्स पर 3600 रुपए, 3600 रुपए बेस्ट है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं हमारे सेकंड पार्ट की, जो है हमारा मदरबोर्ड। दोस्तों हमने यहाँ पर लिया है MSI का 6th जनरेशन का मदरबोर्ड है। यहाँ पर किसी तरीके की आपको बायोस अपडेट करने की जरूरत नहीं है। आउट ऑफ द बॉक्स ये दोस्तों प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। दोस्तों यहाँ पर 2 PCI Express लेन है जिसपे आप ग्राफिक्स कार्ड और अपना एक्सटेंशन कार्ड भी लगा सकते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसकी कीमत की। दोस्तों इसकी कीमत है वो सबसे अच्छी चीज, दोस्तों इसकी कीमत है वो है 3,750 रुपए। दोस्तों अब बात करते हैं अपने थर्ड कंपोनेंट की, जो है हमारा रैम। दोस्तों यहाँ पर हमने 8 GB के साथ ना जाके 4 GB के साथ गए हैं। हमने यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पर हमने वीडियो में कंपैरिजन किया था 4 GB और 8 GB रैम का। सही मायने में दोस्तों मैं बताऊं आपको तो किसी भी तरीके का परफॉर्मेंस डिफरेंस नहीं आता, केवल 4 या 5 FPS आपको ज्यादा देखने को मिलेंगे मॉडर्न गेम्स पे। हाँ दोस्तों बैटलफील्ड 1 या थोड़े और मॉडर्न टाइटल्स के गेम्स की अगर आप बात करें तो हाँ आपको शायद उनके लिए 8 GB की रैम की जरूरत पड़ सकती है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा सेटिंग के साथ कॉम्प्रोमाइज करने को तैयार हैं तो 4 GB रैम आपके लिए बहुत है। इस पीसी बिल्ड के लिए यहाँ पर भी हमने भी 4 GB रैम ही लिया है, Corsair Vengeance की 4 GB रैम DDR4। अब दोस्तों इसकी फ्रीक्वेंसी की बात करें तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी है वो है 2400 मेगाहर्ट्ज। ओवरक्लॉकेबल भी सपोर्ट करती है। अगर आपका मदरबोर्ड 2133 मेगाहर्ट्ज सपोर्ट करता है तो आप उसे ओवरक्लॉक करके 2400 मेगाहर्ट्ज तक भी चला सकते हैं। दोस्तों इसकी कीमत की बात करें ऑनलाइन अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ये 3500 रुपए तक की मिलेगी, लेकिन दोस्तों मेरी माने आप ऑफलाइन सर्च करें। मैंने खुद इसे ऑफलाइन सर्च किया था तो दोस्तों मुझे इजीली 2200 रुपए की मिल गई थी किसी भी शॉप पर। अगर आप भी सर्च करेंगे तो आपको भी इजीली मिल जाएगी। दोस्तों अब चौथे पार्ट के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं, जो कि है हमारा ग्राफिक्स कार्ड। दोस्तों ग्राफिक्स कार्ड चूज करना एक बहुत ही मुश्किल टास्क होता है, स्पेशली जब आपका बजट हो 20,000 रुपए।
20,000 रुपए में दोस्तों यहाँ पर हमने जो इस अपने पीसी बिल्ड में जो ग्राफिक्स कार्ड लिया है वो है GT 1030 दोस्तों मीडिया सेंट्रिक कार्ड है, कोई बहुत ही हाई एंड ग्राफिक्स कार्ड नहीं है, लेकिन ई स्पोर्ट टाइटल या थोड़े ओल्डर टाइटल गेम्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट है। GTA 5 जैसे गेम्स हाई सेटिंग पर 50 FPS पर इजीली चला लेगा, बैटलफील्ड जैसा गेम मीडियम सेटिंग पर इजीली चला लेगा, और टॉम राइडर एनिवर्सरी जैसा गेम या राइज ऑफ टॉम राइडर जैसा गेम भी इजीली चला लेगा मीडियम से लो सेटिंग पर। 1080p बहुत ही ज़्यादा कैपेबल है ये कार्ड। और दोस्तों मैं बता दूं इसकी कीमत की, जो दोस्तों इसकी कीमत है वो है अभी ऑनलाइन 5,800 रुपये, ऑफलाइन तो शायद आपको कहीं मिले या आपको ऑन डिमांड ही मंगवाना पड़ सकता है। अब दोस्तों कार्ड के स्पेसिफिकेशन की बात कर लेते हैं। दोस्तों ये आता है केवल एक ही वर्जन पे, जो है 2 GB का वेरिएंट। 2 GB मीडियम गेम्स कोई भी आप मीडियम सेटिंग पर चलाएंगे तो 2 GB काफ़ी कैपेबल होता है काफ़ी ज़्यादा गेम्स को हैंडल करने के लिए। अगर आपको याद होगा तो पहले जो बजट किंग जिसे कहा जाता था वो था 750 Ti। ये कार्ड 750 Ti के टक्कर का है। अगर आपको सेकेंड हैंड 750 Ti मिल रहा हो तो मैं कहूँगा आप 750 Ti के साथ ही जाएं। अगर आपको 4,000 रुपये तक का मिल रहा हो तो ही, क्योंकि नया 750 Ti खरीदने से अच्छा आप 1050 Ti ले लें, प्राइस रेंज दोनों के सेम है। तो दोस्तों यहाँ पर हम 1050 Ti या 750 Ti के साथ ना जाके 1030 के साथ गए हैं और काफ़ी अच्छा अपना अमाउंट भी सेव किया है। दोस्तों जो हमारा यहाँ पर पीसी बिल्ड में 5वां पार्ट है वो है हमारी हार्ड डिस्क। बजट बिल्ड है, 20,000 रुपये से कम का है, तो मैं मानता हूँ यहाँ पर वेस्टर्न डिजिटल की 1 TB हार्ड डिस्क काफ़ी रहेगी। 1 TB हार्ड डिस्क में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा गेम आ सकते हैं, मैं मानता हूँ शायद 10-15 गेम तो ईजिली आ सकते हैं विंडो इंस्टॉल करने के बाद। और दोस्तों आपके पास काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी लेफ्ट रह जाएगा। प्राइसेस की बात कर लेते हैं दोस्तों, तो इसकी जो ऑनलाइन प्राइस है वो है 3400 रुपये, या अगर आप ऑफलाइन सर्च करेंगे तो शायद ये आपको 3200 रुपये तक की मिल जाएगी। हार्ड डिस्क 7200 RPM की है, मतलब काफ़ी स्पीड आपको जो रीड और राइट स्पीड है वो काफ़ी अच्छी आपको इसमें मिलने वाली है। दोस्तों 3500 रुपये की 20,000 रुपये के बजट बिल में दोस्तों मैं मानता हूँ ये पार्ट परफेक्ट रहेगा। दोस्तों जो हमारा लास्ट पार्ट है वो हमारा केस और PSU। यहाँ पर दोस्तों हमने यहाँ पर PSU और केस का कॉम्बो यूज करा है, मतलब कि 1,000 रुपये का इंटेक्स का यहाँ पर केस है जिसके साथ PSU इनबिल्ट मिल रहा है। PSU की जो रेटिंग है वो है 500 वाट, लेकिन मैं मानता हूँ शायद ये 350 वाट से भी ज़्यादा नहीं होगा, क्योंकि हमारा ग्राफिक्स कार्ड एक्सटर्नल पावर सप्लाई नहीं मांगता है, मदरबोर्ड से ही पावर पुल कर लेता है। तो मैं मानता हूँ ये पावर सप्लाई हमारे लिए ठीक रहेगा। हाँ, अगर आप इन फ्यूचर अगर आप थोड़े बहुत चेंजेस करते हैं अपने पीसी बिल्ड में, जैसे कि प्रोसेसर या ग्राफिक्स कार्ड, दोस्तों आपको एक्सटर्नल पावर सप्लाई की जरूरत पड़ सकती है। लेकिन 1,000 रुपये में केस और पावर सप्लाई दोनों चीज़ें ये हमें ऑफर कर रहा है इंटेक्स, तो दोस्तों ये बजट पीसी बिल्ड के लिए परफेक्ट रहेगा। लुक वाइज ज़्यादा अच्छा तो नहीं है, लेकिन ये परफेक्ट है। दोस्तों सेम पीसी यही हमारे दोस्त के पास था, जिससे कि हमने बेंचमार्क किया, ताकि आपको एटलीस्ट ये आइडिया हो सके कि अगर आप सेम पीसी बिल्ड करते हैं तो आपको कैसा एक्सपीरियंस मिलने वाला है। दोस्तों बेंचमार्क आपके स्क्रीन पर ये है। बेंचमार्क काफी इंप्रेसिव है। अगर आप इसके प्राइस टू परफॉर्मेंस देखें, जिस लेवल का परफॉर्मेंस आपको ये दे रहा है और जो प्राइस आप इसको दे रहे हैं, मैं मानता हूँ ये परफेक्ट है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे इस चैनल को, क्योंकि हम लोग लाते रहते हैं ऐसे नए ऑसम कंटेंट। दोस्तों अंत तक देखने के लिए थैंक यू।